केरला में ना अभी बहुत तेज बारिश चल रही है। उसकी वजह से मोस्ट ऑफ टूरिस्ट प्लेसेस टेम्परली क्लोज्ड है। नमस्ते, मेरा नाम है आकृति। लेकिन आज था संडे तो मैं आ गई इवनिंग मरीन ड्राइव पर, और आगे ही है इसके रेनबो ब्रिज। वीकेंड में लोग अक्सर यहाँ सनसेट व्यू देखने और फोटो क्लिक करवाने भी आते हैं। मौसम इतना अच्छा था कि थोड़ी देर टाइम स्पेंड करके बहुत अच्छा लगा। फिर मैं आ गई पानी पूरी खाने, जिसमें था बिल्कुल नॉर्थ इंडियन टेस्ट। और जब भी मेरा पानी पूरी खाने का मन होता है तो मैं ये भैया के पास ही आती हूँ। और उसके बाद मैंने खाई मेरी फेवरेट ब्राउनी आइसक्रीम। बारिश हो राजस्थानी दाल ढोकली ना खाए ऐसा नहीं हो सकता, इसलिए मैंने भी बनाई गर्मा गर्म दाल ढोकली और इन्जॉय किया। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।